आदाब नाज़रीन, A1 टीवी उर्दू राइचूर न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम है। आज की अहम खबर यह है कि शहर में कर्नाटका ट्रेडर्स का शानदार इफ्तिताह। शहर के गौशाला रोड पर यशोधरा अस्पताल के अक़्ब में आटू नगर में गुलदास कॉम्प्लेक्स में आज कर्नाटका ट्रेडर्स का शानदार इफ्तिताह अमल में आया। ये इफ्तिताह सैयद शाह सज्जाद हुसैनी मतवाले मानवी बिरादर सज्जादा नशीन बारगाह हज़रत मतवाले रहमतुल्लाह अलैह मानवी के हाथों अमल में आया। इस मौके पर सेंटरिंग गुत्तेदार मोहम्मद इकबाल और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद थे। इस दुकान के मालिक ख्वाजा मोइनुद्दीन उर्फ मोइन भाई और उनके फर्जंद महबूब पाशा ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। कर्नाटका ट्रेडर्स में हर किस्म के ऑटो पार्ट्स, ऑटो इलेक्ट्रिकल पार्ट्स, टाटा और लीलैंड के पार्ट्स भी खुसूसी तौर पर दस्तयाब रहेंगे।